दोस्तों, क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपके दिमाग में कोई बहुत अच्छा आइडिया आया है, बहुत धांसू आइडिया, ऐसा आइडिया कि आपको लगता है कि इससे चीज़ें वास्तव में बदल सकती हैं, लेकिन आप क्या करते हो? आप किसी को वह आइडिया बताते हो और उन्हें लगता है कि यह तो बहुत अच्छा आइडिया नहीं है। लोग कई तरह की बातें कर सकते हैं। कोई कहेगा धांसू आइडिया छोड़, या तो मूर्खता है मूर्खता। कोई कहेगा ऐसा तो हो ही नहीं सकता, यह तो असंभव है। फिर आपके साथ क्या होगा, जरा बताइए कि क्या होगा? आप खुद पर, अपने आइडिया पर, अपनी क्षमताओं पर संदेह करने लग जाओगे। आपके मन में डाउट पैदा हो जाएंगे। आप आशंकाओं से घिर जाएंगे। जो आइडिया आपको धांसू लग रहा था, उस पर अब आपको भी संदेह होने लग जाता है। ऐसा सिर्फ आपके आइडिया के साथ ही नहीं, आपकी सोच, आपके विश्वास, आपकी जीवन शैली और कई अन्य चीज़ों के साथ भी हो सकता है। पूरी संभावना है कि कभी न कभी आपके साथ ऐसा हुआ होगा। चलो, मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ। पहले भी कई बार आपने यह कहानी सुनी होगी, लेकिन अपने इरादों पर अटल रहने के लिए इस तरह की कहानियाँ बार बार सुननी चाहिए। कहानी ऐसी है। एक दिन एक आदमी और उनकी पत्नी कहीं जा रहे थे। साथ में था उनका गधा। रास्ते में एक गांव आया। लोगों ने उन्हें देखते ही कहा, दोनों कितने बेवकूफ़ हैं, स्वयं पैदल जा रहे हैं और गधा मस्ती में जा रहा है। आदमी ने सोचा, लोग ठीक कह रहे हैं। उसने अपनी पत्नी को गधे पर बिठा दिया। आगे चलने पर रास्ते में उन्हें एक व्यक्ति मिला। उसने कहा, क्या समय आ गया, इसे देखो, जोरू का गुलाम अपने आप तो पैदल जा रहा है और पत्नी को गधे पर बिठा रखा है। आदमी ने अब अपनी पत्नी को नीचे उतारा और खुद गधे पर बैठ गया। आगे फिर से एक व्यक्ति मिल गया। उसने छूटते ही कहा, कितना मतलबी आदमी है, खुद मजे से गधे में बैठा है और बेचारी पत्नी पैदल चल रही है। आदमी ने अब क्या किया? अब उसने अपनी पत्नी को भी गधे पर बिठा दिया। अब दोनों गधे पर सवार थे। आगे गए तो उन्हें कुछ लोग मिले। उन्होंने कहा, कितने निर्दयी हैं ये दोनों, एक गधा और दोनों उस पर बैठे हैं, दया भाव तो कुछ है ही नहीं। आदमी अब झल्ला गया। वह चिल्ला पड़ा, क्या करूं, गधे को सिर पर रख दूं क्या? इस कहानी से क्या सीख मिली आपको? यदि आप कोई गलत काम नहीं कर रहे हैं तो फिर दुनिया क्या बोल रही है, लोग क्या बोल रहे हैं, उसे एक कान से सुनकर दूसरे कान से बाहर निकाल दो। जिस काम में आपको आनंद आता है, जो काम आपके लिए अनुकूल हो, उसे खुशी खुशी करिए। याद रखिए, दुनिया का सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। यदि कोई कहता है कि दुनिया क्या कहेगी, तो उसे भी समझाइए। अगर आपको लगता है कि आप सही काम कर रहे हैं, लेकिन लोग तब भी बातें कर रहे हैं, आलोचना कर रहे हैं, आपको हताश कर रहे हैं, निराश कर रहे हैं, आपकी खिल्ली उड़ा रहे हैं, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं। यह गांठ बांध लो कि हर खेल में दर्शक शोर मचाते हैं, खिलाड़ी नहीं।
इसलिए दर्शक नहीं, खिलाड़ी बनिए। खुद पर विश्वास रखो और अपना बेस्ट दो। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक व शेयर करना और चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलना।